तोता अपने बच्चों के लिए अमरूद ले जा रहा था। तभी एक कौवा आता है, तोता पर हमला कर देता है और अमरूद तोते के मुंह से छूटकर डेजर्ट में गिर जाता है। तेज धूप के कारण अमरूद सूखने लगता है, लेकिन कंगारू वहां पर रोज आता है और थोड़ा थोड़ा करके उस पर पानी डाल देता है। फिर अमरूद से पौधा अंकुरित होने लगता और एक बड़ा मजबूत अमरूद का पेड़ बन गया। कंगारू और चिड़ियों ने पेड़ के नीचे बसेरा कर लिया। फिर एक दिन बंदर आता है और पेड़ को काटकर जमीन पर गिरा देता है और जोर जोर से हंसने लगता है। जब यह सब कंगारू देखता है, वह जोर जोर से रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं